आज मैं आपको अनबॉक्सिंग वीडियो दिखा रही हूँ ऑफ कलर अप। तो मेरी एक सिस्टर है 6 ईयर्स की, उसका नाम है साची। तो उसने मुझे ये पूरा सेट भेजा है। तो ये रहा उसका नाम और यहाँ पे लिखा है फॉर माई स्वीट सिस्टर एंजॉय योर गिफ्ट फ्रॉम साची शर्मा। तो ये पूरा अमेज़ॉन से आया है। तो अब आपको मैं एक एक चीज़ें दिखा, ये रहा कलर अप। इसके अंदर क्रेयॉन्स है, मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके अंदर पूरे 12 क्रेयॉन्स है, जम्प वैक्स क्रेयॉन्स। और ये है कलर अप क्ले, इसके अंदर 12 क्लेज हैं। और ये है एक्टिवी बुक और ऑल्सो कलर अप है। ये पूरी कलर अप की कंपनी है। और स्पेशली मुझे ये बैग बड़ा पसंद आया है और ये सब कुछ इस बैग के अंदर आया था। और मैं आपको दिखा देती हूँ इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। इसके अंदर मेज़ है और इसके अंदर कलरिंग है, इससे आप बहुत कुछ कर सकते हो। और यहाँ पे पेन्स भी आते हैं और यहाँ पे एक और पेन्स है और यहाँ पे एक स्केच पेन्स और यहाँ पे एक पूरा ऑयल प्लास्टर का कलर अप और पूरे 25 हैं। और ये बहुत अच्छा सेट है। और अगर ये मेरी छोटी सिस्टर वॉच कर रही होगी तो आई एम वेरी थैंक यू फॉर माई लिटिल सिस्टर। वो मेरे से अभी भी बात करती है। तो थैंक यू सो मच साची फॉर सेंडिंग मी दिस गिफ्ट। बाय।